Why did you not tell me? कवरने से पता चला. ऐसा भी क्या छुपाना? And now what? Are you back? किसकी चटनी है? गार्लिक वाली तो नहीं है? Tomato, onion. Okay, फिर ठीक है. As long as it's not garlic. I hate garlic. And garlic. माँ मैं मैनेज कर लूंगी. I'm almost 40 years old. अगर एज से अकल आ जाती ना, तो तुम्हारा वो कजन क्या है? क्या नाम है उसका? प्रदीप. उसकी तो क्या बात होती फिर, है ना? Talk to me, Vasudha. I can help you, you know. It's done. Now please, let me manage this. एक काम था तुम्हारे पास, वसुधा. अच्छी खासी शादी को मेंटेन करना. वो भी नहीं हुआ. Ma, you know Dhruv had an affair with his assistant, right? मैंने अपने आंखों से उन्हें अपने बेड पे देखा. That aside, सालों से हम लोग सिंक में नहीं थे, and I was not happy. Are you happy now? Oh my God. Dhruv is a good guy and you're not perfect either, Vasudha. 20 साल की शादी बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट होती है. इस डिजास्टर को सॉर्ट आउट करो. I've been so stressed. What is this disaster? Huh? अच्छा यार ये फैम ड्रामा थोड़ा इंटरप्ट करना ही पड़ेगा. This chutney is so good, Selvi. It's garlic chutney, Akhil. Sorry तम्मा, वो गलती से ऐड कर दिया. What? पर ये तो इतना टेस्टी है. और मैं मना कर रहा था. Okay, मुझे गैलरी के लिए निकलना है, so I'll see you later. Yeah, me too. See you guys later.